अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, एवरीवन हियरिंग मी आफ्टर लॉन्ग टाइम इज टेकिंग लेक्चर. डॉक्टर आरिफ हैज फिनिश्ड एनीमिया. आई थॉट दैट आई शुड जॉइन यू एज ए लिसनर फर्स्ट एंड I should revise the topic with you, what you have learned today regarding anemia. So I was with you in the first lecture today. And after a comprehensive lecture by Dr. Arif on anemia, I think now you have a fair enough चलो भाई दूसरा लेक्चर स्टार्ट हो गया, आ जाइए सर. एनीमिया. सो नाउ क्वेश्चन इज अगेन द क्वेश्चन इज व्हाट इज द एनीमिया, वेदर इट्स द लो ऑक्सीजन कैरिंग कैपेसिटी, व्हाट इज वेदर इट इज द low RBC number, whether it is the low function of the RBC, what is the significance to study the anemia, what are the types of the anemia, what is the low hematocrit value, or it is the low packed cell volume. I think for a long time you have something done in the physiology as well, as far as the definition and the types of the anemia is concerned, and this will remain and with you. And as Dr. Arif were discussing with you clinically, so in the clinics you all will see large numbers of patients of the anemia, especially the iron deficiency anemia. It's very common here in our surrounding. So what are the general symptoms of the anemia? How would you identify the anemia? These are the common conditions, as he's shown you or give you the examples, the eyes, the nail, the tongue, the general condition of the patient. Is it the quite enough, or do you need some clinical examination as well as the lab examination, or something more important to differentiate from the other types of the anemia, or you need some differentiating points, a good concept of different types of the anemia to differentiate from the others, to correct the anemias of different types. Definitely when you have a good concept about the pathogenesis and different types of the anemia, so you can reach to the different proper diagnosis and then underlying mechanism, and then you can correct them. So commonly, you know, I think the different types of the anemias, like the iron deficiency anemia, you heard about the megaloblastic anemia. I think you also heard about the hereditary spherocytosis. Do you think that or you heard about the thalassemia is also called the anemia? Anyone of you? Okay. And then let me know in Dr. Arif lecture. This is my impression that some of you, when we take lecture in the lecture hall, so sometimes
वी स्टार्ट स्पीक उर्दू सो मोस्ट ऑफ यू फील कंफर्टेबल इन दिस लेक्चर डू यू थिंक सेंड मी मैसेज शुड आई स्पीक उर्दू एज वेल और शुड आई कंटिन्यू इन इंग्लिश डू यू फील कंफर्टेबल इन इंग्लिश और शुड आई स्पीक इन उर्दू सो यू विल फील कंफर्टेबल आज प्लीज हीमोग्लोबिन प्रोटेक्शन ओके उर्दू हाउ मेनी ऑफ यू वॉन्ट टू स्पीक उर्दू एज वेल वहीद वॉन्ट्स यस कंफर्टेबल विथ बोथ यस So most of you want in both Urdu and in English. Zuha also wants and Shane also wants. Okay. So this remains okay. Okay. So I will speak. Basically, I don't know. Some of you are recording this lecture. I think it's like. Always we remain in the dispute that the English is our official language and Urdu is our national language and so the most important language in which you can make a good concept and you understand so I'll try my best to speak in both to understand to make the thing understandable to make your concept good is basically is my target बात यह है कि एनीमिया में ऑब्वियसली एनीमिया को हम मुख्तलिफ तरह से क्लासिफाई करते हैं एनीमिया को हम लैब में माइक्रोसिटिक मैक्रोसिटिक और नॉर्मोसिटिक के लिहाज से क्लासिफाई करते हैं एनीमिया को हम क्लासिफाई और तरह से भी करते हैं जैसे डॉक्टर आरिफ ने बताया कि भाई ये ब्लड लॉस एनीमिया है ये जो है जिसमें सेल डिस्ट्रक्शन हो रही है कॉर्पुसुलर डिस्ट्रक्शन कॉर्पुसल्स सेल्स की डिस्ट्रक्शन जिसमें सेल्स में इंट्रा सेलर सेलर डिफेक्टिव कि अगर सेल की वॉल में आरबीसी की वॉल में कोई डिफेक्ट हो तो उसकी वजह से अगर कोई डिफेक्ट की वजह से हो रहा हो या एक्स्ट्रा कॉर्पसुलर के अगर कोई ऐसी ऑटोइम्यून कंडीशंस हैं जिसकी वजह से सेल डिस्ट्रक्शन हो रही है या कोई ऐसी ऑटोइम्यून कंडीशन है जिसमें में सेल्स के की डिस्ट्रक्शन शुरू हो जाए तो देर आर सो मैनी वेज जिसमें हीमोलिसिस स्टार्ट हो जाए और हीमोग्लोबिन कम हो जाए बट जैसे कि डॉक्टर आरिफ ने कहा था कि भाई हीमोग्लोबिन तो सबसे पहले हमें ये समझना पड़ेगा कि हीमोग्लोबिन का रोल क्या है तो आप ये पहले से पढ़ते चलें कि हीमो और ग्लोबिन ग्लोबिन इज प्रोटीन हीमोग्लोबिन तो हीम का रोल हीमोग्लोबिन का आरबीसी में क्या है व्हाट इज द रोल ऑफ हीमोग्लोबिन क्या है हीम क्या है व्हाट इज द हीम और ये कहां से आती है और कैसे बनती है एंड यू हैव डन इन इन योर ग्रेड वन और ईयर वन और टू इट्स कम्स फ्रॉम ये कहां से आती है कि बेसिकली सोर्स क्या है इसकी एब्जॉर्ब कहां से होती है बॉडी में कैसे पहुंचती है इट कम्स फ्रॉम आयरन जीआई से एब्जॉर्ब होती है आयरन इज द सोर्स और फिर ये आयरन क्या होता है कि आयरन इज ये बेसिकली कि देयर इज अ पिगमेंट प्रोटोपोरफायरिन 9 एक पिगमेंट होता है प्रोटोपोरफायरिन 9 जो कि इट रिएक्ट्स विद द आयरन कहां पे आरबीसी में एक एंजाइम के थ्रू कौन सा एंजाइम फेरेटो कैलेक्टेस वो कन्वर्ट कर देता है किसको आयरन और प्रोटोपोरफायरिन को किसमें हीम में
और वो ग्लोबिन के साथ मिलके हीमोग्लोबिन बना लेती है। और ये हीमोग्लोबिन किसको कैरी करती है? ऑक्सीजन को कैरी करती है और तमाम टिश्यूज तक पहुंचाती है। तो होल बॉडी रिक्वायर्स ऑक्सीजन, फॉर द होल बॉडी ऑक्सीजन रिक्वायर्ड द हीमोग्लोबिन, और हीमोग्लोबिन जो होती है वो ऑक्सीजन को आरबीसी में कैरी करके चलती है। और तो इस तरह से हीमोग्लोबिन जो है वो आरबीसी में कैरी कर रही होती है। तो इस लिहाज से अगर आरबीसी डिस्ट्रक्शन हो जाए, आयरन की अवेलेबिलिटी कम हो जाए, हीम अगर नहीं बन रही हो, वॉट एवर द प्रॉब्लम जिस लेवल पे होगा, उस तरह से जो है वो बॉडी को ऑक्सीजन नहीं मिल रही होगी और पेशेंट एनेमिक हो रहा होगा। तो अगर आरबीसी डिस्ट्रक्शन हो तब भी पेशेंट को एनीमिया हो रहा होगा, अगर हीमोग्लोबिन कम बन रही है तब भी पेशेंट एनेमिक हो रहा होगा, अगर आरबीसी की डिस्ट्रक्शन ज्यादा हो जाए, हीमोग्लोबिन कम बने, आरबीसी का लॉस बॉडी से ज्यादा हो रहा हो, वॉट एवर द रीजन। सो देर आर सो मेनी वेज हम मुख्तलिफ तरह से एनीमिया को क्लासिफाई करते हैं कि जी ब्लड लॉस एनीमिया है या हीमोलिटिक एनीमिया है, ठीक है। और अगर हीमोलिटिक है तो ये ऑटो इम्यून कंडीशन की वजह से है या उसकी कोई डिफेक्टिव या कोई डिफेक्ट की वजह से है कि जेनेटिकली अगर आरबीसी की वॉल में कोई डिफेक्ट है, जैसे हेरिडिटरी स्फेरोसाइटोसिस है, या कोई डाइटरी कंडीशन, जैसे वो बता रहे थे कि जो कॉमन वन है इज द आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया, कि अगर डाइट में आयरन कम जा रहा हो, या फिर कॉमन कंडीशन जैसे फीमेल्स में है कि अगर मिनोरेजिया हो, एक्सेसिव ब्लीडिंग हो रही हो फीमेल्स में, तो वो एनेमिक रहती हैं। तो ये इतनी खतरनाक बात नहीं है अगर डाइट को करेक्शन किया जाए या ब्लड अगर लॉस हुआ तो उसको दे दिया जाए, बट आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया इन फीमेल्स इज नॉट अ बिग डील। मोस्टली यंग फीमेल्स में मिनोरेजिया होना, एक्सेसिव ब्लीडिंग होना, उसको करेक्ट करना इज नॉट अ बिग डील। आयरन, रिमेंबर एज ए फोर्थ ईयर स्टूडेंट, आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया इन फीमेल, ये मैं आपको बीसीक्यू का भी और इम्पॉर्टेंट क्लिनिकल पॉइंट बता रहा हूँ कि आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया इन फीमेल्स इज नॉट अ डेंजरस थिंग। आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया इन मेल इज अ वेरी डेंजरस थिंग। मेल में आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया होना बहुत खतरनाक बात है। रीजन, क्योंकि आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया मेल्स में कहां से हो रहा होगा, ब्लड लॉस कहां से हो रहा होगा, देयर आर चांसेस ऑफ द ब्लड लॉस। तो मेल में ब्लड लॉस कहां से हो रहा होगा, डेफिनेटली फीमेल रीजंस तो नहीं हो सकते। मेल में ब्लड लॉस के चांस कहां से हो सकते हैं, कि यूजुअली यंग एज या ओल्ड एज में ब्लड लॉस अगर हो रहा होगा तो जीआई से हो सकता है, और जीआई में भी कहां से, लार्ज इंटेस्टाइन से। किन केसेस में हो रहा होता है, कोलोरेक्टल कार्सिनोमा। इफ देयर इज आयरन डेफिशिएंसी इन एनीमिया, तो पेशेंट को डायग्नोसिस के लिए भेजते हैं कि भाई इसको चेक करें, इनकी जो है वो कोलोनोस्कोपी हो, और कोलोरेक्टल कार्सिनोमा यूजुअली इज द प्रोविजनल डायग्नोसिस। तो हम बात करते हैं फिर पैथोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से। मेरा तो ये था कि मैं कुछ स्लाइड्स दिखाऊं, आई विल ट्राई माय बेस्ट कि मैं आपको दिखाऊं, बट जैसे बात हुई आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया की, तो एनीमिया से एनीमिया क्या हो गया कि एनीमिया, देयर आर सो मेनी टाइप्स। अगेन एनीमिया मे बी डिफाइंड एज बाय सो मेनी वेज के लो ऑक्सीजन कैरिंग कैपेसिटी, हम इसको ये कह सकते हैं कि लो ऑक्सीजन कैरिंग कैपेसिटी ऑफ द ब्लड, और द डिक्रीज नंबर ऑफ द आरबीसी, हम इसको ये भी कह सकते हैं, हम कह सकते हैं देयर इज अ डिक्रीज फंक्शन ऑफ द आरबीसी। वी कैन से, हम इसको ये भी कह सकते हैं कि लो पैक्ड सेल वॉल्यूम, लो हीमेटोक्रिट वॉल्यूम, ठीक है, क्योंकि 45% होता है, उससे अगर कम होगा तो जो है वो एनेमिक होगा पेशेंट। देन वी कैन से कि अच्छा भाई ठीक है, वी डिवाइड देम के आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया, वी कैन टेक द मोस्ट कॉमन वन के आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया है। आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया में मोस्टली द एनीमिक सिम्टम्स जो हैं वो यूजुअली
एनीमिया के सिम्टम्स वही होते हैं, पेशेंट लेथार्जिक हो जाता है. क्यों हो जाता है? द कौन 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 सी साइंस मिलती हैं? देयर विल बी द डिस्निया, तो उसको जो होती है क्या होती है, शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ. डिस्निया के शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ क्यों है उसको, कि उनके तमाम बॉडी के टिश्यूज में ऑक्सीजन नहीं पहुंच रही है. शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ, दिस इज द डिस्निक. पेशेंट बिकम डिस्निक, तो उसको सांस का मर्ज नहीं हुआ है. दिस शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ ड्यू टू द एनीमिया, कि उसके आरबीसी या तो इतने हैं नहीं या उनमें ऑक्सीजन कैरिंग कैपेसिटी इतनी नहीं है. देयर इज अ फटीग, जब उसके मसल्स तक नहीं पहुंच रहा है तो मसल फटीग हो गए हैं, ऑक्सीजन कम पहुंच रही है, एनॉक्सिक हो रहे हैं. फिर उसके साथ साथ और क्या सिम्टम्स हैं उसके, देयर इज अ वर्कलोड ऑन द हार्ट. वर्कलोड हार्ट पर पड़ रहा है, वो बॉडी तक इतने ऑक्सीजन नहीं पहुंचा रहा है, तो डेफिनेटली क्या होगा, टैकीकार्डिया होगा. तो जो एनेमिक पेशेंट होते हैं उनके कॉमन सिम्टम्स क्या होते हैं, शॉर्टनेस ऑफ द ब्रेथ और द डिस्निया, देयर इज अ फटीग, देयर इज अ वर्क इंक्रीज वर्कलोड एंड विच लीड्स टू, उससे क्या होता है, टैकीकार्डिया होता है पेशेंट को, दिल धड़क बार बार धड़क रहा होता है, थोड़ा सा चलने से सांस फूलने लगता है. ठीक है, तो ये उसके रेस्पिरेटरी सिम्टम्स नहीं है, इट्स सिम्टम ड्यू टू द एनीमिया. एंड सिंपल टेस्ट उसका अगर जो है वो कंप्लीट ब्लड काउंट करवाया जाए तो पता चल जाता है. एंड डिजीनेस ऑल्सो, तो चक्कर आ रहे होते हैं, ज़्यादा ब्रेन को भी जो है वो हाइपोक्सिक हो रहा होता है, वो प्रॉपरली जो है ब्लड सप्लाई नहीं मिल रही होती है. सो ऑल दी सिम्टम्स, ये सारे जो है सिम्टम्स रिलेटेड टू दी लो हीमोग्लोबिन मिल रहे होते हैं. दीज आर द कॉमन सिम्टम्स, और तकरीबन तमाम एनेमिक पेशेंट्स में ये सिम्टम मिल रहे होते हैं. शॉर्टनेस ऑफ द ब्रेथ इन दी इन टर्म्स ऑफ द डिस्निया, टैकीकार्डिया, द फटीग, डिस्निया, ये मिल रहे होते हैं. As far as the iron deficiency anemia, अगर हम iron deficiency anemia कर लें तो हमें क्या मिलेगा? Iron deficiency anemia में iron कहाँ से जा रहा है? Gastrointestinal tract से. तो इसकी deficiency से क्या हो रहा है? जो मैंने भी आपको बताया कि iron अगर GI से जाएगा तो वो यहाँ से absorb होने के बाद वो क्या करेगा? Basically उसने hemoglobin बनाना होता है. और किस किसके साथ? किस पिगमेंट के साथ? प्रोटो पोरफायरिन 9 के साथ. तो इट रिएक्ट्स विद द आयरन. तो ये करके क्या करता है, ये कन्वर्ट कर, कौन सा एंजाइम होता है? फेरोचिलेटेस. तो वो ये कन्वर्ट कर देता है आयरन को, ठीक है, विच कन्वर्ट्स द आयरन और प्रोटोफायरिन दोनों को कन्वर्ट कर देता है किसमें, हीम में. कहाँ? इन द वॉल ऑफ द RBCs. तो RBC में ये हीम में कन्वर्ट हो जाता है और फिर ग्लोबिन के साथ मिलकर हीमोग्लोबिन बनवा देता है एंड परफॉर्म इट्स फंक्शन. अगर आयरन नहीं होगा ऑब्वियसली लो हीमोग्लोबिन होगा. अच्छा, बेसिकली हीम अगर बनेगा तो हीम मेक्स द वॉल्यूम ऑफ द RBC. जितना ज्यादा हीम बनेगा उतना ज्यादा RBC का वॉल्यूम भी बड़ा होगा. इट मीन्स के हीम अगर, इफ देयर इज अ low heme, so there is a low volume RBC. तो normal volume के मुकाबले में आप मुझे answer करें कि इस normal volume के मुकाबले में RBC का volume कम होना चाहिए या ज्यादा होना चाहिए? Let me know answer. अगर heme कम बन रहा है iron deficiency anemia में तो कम होना चाहिए या ज्यादा होना चाहिए? लो होना चाहिए. तो इसी वजह से जो नॉर्मल वॉल्यूम जो होता है इसको हम काउंट करते हैं फेम्टोलीटर में. 80-90 फेम्टोलीटर इज द वॉल्यूम ऑफ RBC. कोई कहता है 80 है, कोई कहता है 90 है, हम कहते हैं चले मी, जिसको कहते हैं मीन कॉर्पसुलर वॉल्यूम. मीन कॉर्पसुलर वॉल्यूम इज 80-90 फेम्टोलीटर. तो अगर हीम कम बनेगा तो उसका वॉल्यूम भी कम होगा. तो एनीमिया कौन सा होगा, मैक्रोसिटिक होगा या माइक्रोसिटिक होगा? जब वॉल्यूम कम है तो साइज भी छोटा हो जाएगा. तो रिमेंबर के यस लिब्रा, यस जैर, यस सांगी, यस. तो हमेशा याद रखें कि व्हेन देयर इज
आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया, तो एनीमिया विल बी, तो जो पिक्चर आएगी पेरिफेरल ब्लड फिल्म की, गुड वेरी गुड, वो पिक्चर होगी माइक्रोसिटिक एनीमिया, शाबाश गुड वेरी गुड। कौन सी होगी? माइक्रोसिटिक, क्योंकि वॉल्यूम ऑफ द हीमोग्लोबिन इज लो, सो द वॉल्यूम और द साइज ऑफ द आरबीसी इज लो। माइक्रोसिटिक पिक्चर को बनाए, माइक्रोसिटिक बनेंगे जितने भी आरबीसी होंगे, तो माइक्रोसिटिक एनीमिया होगा। वेरी सिंपल, अब अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो गई कि अगर हीमोग्लोबिन कम बन रहा है तो इसका मतलब है कि आरबीसी का साइज भी छोटा बन रहा है। तो इसीलिए क्या है कि आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया में हमेशा जो पिक्चर पेरिफेरल ब्लड फिल्म में मिलेगी हमें, वो माइक्रोसिटिक एनीमिया बनेगा। तो हम कहेंगे कि माइक्रोसिटिक एनीमिया, आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया में माइक्रोसिटिक एनीमिया, और माइक्रोसिटिक एनीमिया का मतलब क्या हुआ कि जो आरबीसी का साइज है वो हमेशा 80 फेमटोलीटर से छोटे साइज के आरबीसी होंगे, ज्यादा पैलर होंगे। बाइकॉनकेव जो डिस्क होती है उसका सेंट्रल एरिया है वो ज्यादा पैलर होगा। अगर हम उसको माइक्रोस्कोप में देखेंगे तो सेंट्रल एरिया ज्यादा लार्जर, पैलर एरिया ज्यादा लार्जर हो जाएगा। Got it? ये तो उसकी माइक्रोस्कोपिक पिक्चर हो जाएगी, ठीक है। तो इट मींस के आरबीसी स्मॉलर इन साइज हो गए, माइक्रोसिटिक हो गए आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया में, और इसमें हीमोग्लोबिन इतनी ज्यादा नहीं है, इट्स नॉट एनफ, नॉट एबल टू सप्लाई मच ऑक्सीजन टू द टिश्यूज, इतनी नहीं है। इस वजह से पेशेंट सिम्टोमेटिक हो जाता है, पेशेंट को सिम्टम्स आने लगते हैं। कौन से सिम्टम्स आने लगते हैं? जो अभी बताया कि शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ, डिस्निया होने लगता है, फटीग होने लगता है, टैकीकार्डिया होने लगता है, डिजीनेस होने लगता है। इन पेशेंट के साथ पेशेंट जो है वो डॉक्टर्स के पास आ रहा होता है, ठीक है। तो अभी जो, तो बेसिकली पेशेंट, डॉक्टर क्या करेगा कि ऑब्वियसली जो ये लैब्स भिजवाएगा ये देखने के लिए पेरिफेरल ब्लड फिल्म से, उसको एग्जामिन करेगा एनेमिक है या नहीं है, और साथ में उसके रूट कॉज को तलाश करने की कोशिश करेगा। अब कॉजेज वही हैं कि अगर वो फीमेल है, यंग फीमेल है, तो मिनोरेजिया की हिस्ट्री लेगा, या एक्सेसिव ब्लीडिंग की, या लोअर जीआई से, या अगर वो स्ट्रिक्टली वेजिटेरियन है तो ये कि लो आयरन डाइट तो नहीं लेता है पेशेंट, के लेती है, या फिर उसके और फिर उसकी यही है कि कोई ब्लड लॉस की हिस्ट्री तो नहीं है, कोई अल्सर की हिस्ट्री तो नहीं है, कोई सडन ब्लड लॉस तो नहीं हुआ था। These are the normal causes. और फिर वही है कि आयरन सप्लीमेंट से, या फॉरन नीड है तो आयरन, या फिर ट्रांसफ्यूजन से उसको जो है वो करेक्ट किया जाता है। ये तो है आयरन डेफिशिएंसी के हवाले से। सेकेंड एनीमिया जो हमारे यहाँ कॉमन जो आपको आना चाहिए इज द परनीशियस एनीमिया। एनीबडी कैन टेल मी द अनदर नेम ऑफ द पर्निशियस एनीमिया, चूंकि जरा ये एक इंटरएक्टिव भी है और मैं आपका इंटरेस्ट भी चेक कर लूँ, क्योंकि आई एम नॉट सीइंग योर फेस, मुझे आपके चेहरे तो नजर नहीं आ रहे, आई थिंक यू आर कॉलिंग मी, तो कोई मुझे बता सकता है कि पर्निशियस एनीमिया, या चले B12 डेफिशिएंसी एनीमिया, या फॉलिक एसिड डेफिशिएंसी एनीमिया, कोई उसका दूसरा नाम मुझे बता सकता है? चले बुक भी अगर खोली हुई है आपने, कोई और साइट खोली हुई है, गुड वेरी गुड अब्बास, B12 डेफिशिएंसी ने बिलाल, गुड, मेगालोब्लास्टिक एनीमिया, गुड। अब यूनुस जो आपने लिखा है मेगालोब्लास्टिक, या अहमद, तो मेगालोब्लास्टिक एनीमिया, अहद आपने लिखा है मेगालोब्लास्टिक, मेगा खुद शुरू करके मेगालोब्लास्टिक, इट मीन्स के इट इज क्वाइट ऑपोजिट ऑफ द आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया। हदीका आपने भी यही लिखा है, बनकबत ने, यस यू ऑल आर राइट हमजा, so I'm very happy you all are quite responsive Mariam, so ke jo hai megaloblastic anemia, jaise ki uske naam se lag raha hai ki jaise abhi humne baat ki ke iron deficiency anemia mein microcytic anemia hai, to megaloblastic uska naam oppositely show kar raha hai कि मेगालोब्लास्टिक एनीमिया उसके बिल्कुल ऑपोजिट है, यानी ब्लड फिल्म पिक्चर में
ये मेगा सेल्स को या मैक्रोसिटिक सेल्स को शो करेंगे, ये बड़े बड़े सेल्स होंगे, लेकिन आपको उसका कॉन्सेप्ट सही पता होना चाहिए, आपको उसके बारे में बिल्कुल ठीक पता होना चाहिए कि आखिर वहां तो पता चल गया था कि लो आयरन होने की वजह से लो हीमोग्लोबिन बन रहा था, लो हीमोग्लोबिन वॉल्यूम की वजह से जो है वो लो जो है लो हीमोग्लोबिन की वजह से, लो वॉल्यूम होने की वजह से स्मॉलर सेल्स बन रहे थे। यहाँ पर एनीमिया है और एनीमिया का मतलब लो हीमोग्लोबिन है, बट सेल्स आर मैका और मैक्रोसिटिक, मैक्रोसिटिक सेल्स हैं, तो मेगालोब्लास्टिक एनीमिया। तो चलें थोड़ी सी इस पे बात करते हैं कि परनीशियस एनीमिया या B12 डेफिशिएंसी एनीमिया या फॉलिक एसिड डेफिशिएंसी एनीमिया क्या है। विटामिन B12 में कहाँ से मिलता है? लीफी वेजिटेबल्स, भी लीफी वेजिटेबल्स से हमें मिलता है, इसके अलावा मीट से हमें मिलता है विटामिन B12। और अगेन ये जॉब होता है हमारे स्टमक से, और बेसिकली इट्स क्वाइट सफिशिएंट इन अमाउंट। ऐसा नहीं होता कि जो लोग इन रिस्पॉन्स टू एनीमिया आरबीसी काउंट विल बी इंक्रीज और नॉट, आरबीसी काउंट और एरिथ्रोपोइटिन एक्टिविटी। आई एम कमिंग टू दिस एरिथ्रो, आई एम कमिंग टू, मैं पहले आपको जरा से एक जनरल कॉन्सेप्ट दे दूं एंड देन यू विल गॉट इट। सलमान, यू विल गॉट आंसर इन माई डिस्क्रिप्शन, मैं भी बता रहा हूँ तो फिर आपको आंसर मिल जाएगा। अच्छा देखें, बेसिकली के होता ये है परनीशियस एनीमिया में कि हम, ऐसा नहीं होता कि जिस तरह से आयरन हम कम एब्जॉर्ब हुआ या लॉस अगर हो गया तो जो है B12 की कमी की वजह से जो है वो परनीशियस एनीमिया हो गया या मेगालोब्लास्टिक एनीमिया हो गया, बल्कि B12 जो है वो सफिशिएंट क्वांटिटी में मौजूद होता है। बट हमारे जो स्टमक के लाइनिंग एपिथीलियम में पेराइटल सेल एपिथीलियम होती है, एग्री करते हैं आप लोग इस बात से? याद है इसकी हिस्टोलॉजी, पेराइटल एपिथीलियल सेल में, पेराइटल एपिथीलियल सेल में, यस पेराइटल एपिथीलियल सेल में हमने गैस्ट्राइटिस, आप लोगों ने GIT में पढ़ा होगा, तो देर इज अ गैस्ट्राइटिस, टाइप ए गैस्ट्राइटिस एंड द टाइप बी गैस्ट्राइटिस। टाइप ए स्टैंड्स फॉर द ऑटो इम्यून गैस्ट्राइटिस एंड टाइप बी फॉर द बैक्टीरियल गैस्ट्राइटिस, दैट दैट इज द एच पाइलोरी एसोसिएटेड गैस्ट्राइटिस, है ना। तो टाइप बी तो आपने बहुत डिटेल में पढ़ ली कि एच पाइलोरी गैस्ट्राइटिस जो होती है उससे जनाब, एच पाइलोरी गैस्ट्राइटिस से जनाब फलाह हो सकता है और उससे लिम्फोमा तक भी बन सकता है, और उसमें जो है वो न्यूट्रोफिलिक एक्टिविटी हो सकती है सब। और आपने टाइप ए गैस्ट्राइटिस के बेचारे को छोड़ दिया आपने, कि बस ऑटो इम्यूनिटी हो जाती है उससे, ऑटो इम्यून गैस्ट्राइटिस हो जाती है। तो वो जो ऑटो इम्यूनिटी, अगर ऑटो इम्यून गैस्ट्राइटिस जो होती है वो बेसिकली पेराइटल सेल एपिथीलियम के अगेंस्ट में, क्योंकि पेराइटल एपिथीलियल सेल्स से जो है ना वो एक ग्लाइकोप्रोटीन सिक्रीट होती है, एंड यू नो वेरी वेल के जो पेराइटल एपिथीलियल सेल जो ग्लाइकोप्रोटीन सिक्रीट करते हैं उसको हम इंट्रेंसिक फैक्टर कहते हैं, ठीक है। हाँ उसे सांगी कह रहे हैं, ठीक है, बिल्कुल सही है। तो पेराइटल सेल जो सिक्रीट करते हैं ना ग्लाइकोप्रोटीन, दैट ग्लाइकोप्रोटीन विच इज वेरी इंपॉर्टेंट इज द इंट्रेंसिक फैक्टर। अब होता ये है कि बेसिकली जो विटामिन B12 है वो डिपेंडेंट है इंट्रेंसिक फैक्टर के, विटामिन B12 को एब्जॉर्ब होने के लिए इंट्रेंसिक फैक्टर का होना बहुत जरूरी है। इंट्रेंसिक फैक्टर होगा तो विटामिन B12 एब्जॉर्ब होगा, वरना विटामिन B12 जो है वो एब्जॉर्ब नहीं होगा। तो विटामिन B12 के अगेंस्ट में अगर एंटीबॉडी बन जाएगी तो फिर विटामिन B12 तो पड़ा रह जाएगा और एब्जॉर्ब नहीं होगा। और होता यही है कि इंट्रेंसिक फैक्टर के अगेंस्ट में एंटीबॉडी बन जाती है जिसकी वजह से विटामिन B12 एब्जॉर्ब नहीं हो पाता। अच्छा अब जब विटामिन B12 जब एब्जॉर्ब नहीं हो पाता तो होता क्या है कि जो इन द फॉर्मेशन ऑफ द इरिथ्रोसाइट्स होता ये है, प्लीज क्लास में होता ये है कि
जब विटामिन B12 अगर एब्जॉर्ब नहीं हो पाता तो वो विटामिन B12 ब्लड स्ट्रीम में नहीं पहुंच पाता। जब विटामिन B12 अवेलेबल नहीं होता ब्लड स्ट्रीम में तो बेसिकली डीएनए इमेच्योरेशन होती है इन द आरबीसीज, इन इमेच्योर आरबीसीज आर प्रोड्यूस। दीज इमेच्योर आरबीसीज आर बेसिकली मेगा सेल्स, और दीज मेगा सेल्स लार्ज आरबीसीज एंड देयर साइज आर मोर देन 90 फेमटोलीटर्स। सो इन इंट्रिंसिक फैक्टर के अगेंस्ट एंटीबॉडी, यस द एंटीबॉडीज आर फॉर्म्ड अगेंस्ट द इंट्रिंसिक फैक्टर, अगेंस्ट द ग्लाइकोप्रोटीन। इंट्रिंसिक फैक्टर आर ग्लाइकोप्रोटीन। तो अब जब वो नहीं, और अगेन एंड दीज इंट्रिंसिक फैक्टर रिक्वायर्ड फॉर द एब्जॉर्प्शन ऑफ द फॉर द एब्जॉर्प्शन ऑफ द विटामिन B12, और विटामिन B12 नहीं होता सर्कुलेशन में अवेलेबल, तो जो है वो इमेच्योर सेल्स बनते हैं आरबीसीज। दे आर लार्जर इन साइज मोर देन 90 फेमटोलीटर्स, इनका डीएनए इमेच्योर रहता है, और ये इस वजह से जो है ये कहते हैं कि मेगालोब्लास्टिक एनीमिया हो गया। दीज आर द मैक्रोसाइट्स, सो दे डोंट मेक द मैच्योर सेल्स। एंड होता ये क्या कि फिर इनकी इमेच्योर प्रॉपर्टी क्या होती है कि दे डोंट मेक द मैच्योर सेल्स एंड दे ब्लॉक द कैपिलरीज। नॉट ओनली दे आर लार्जर इन साइज बल्कि इनके अंदर एक्सपेंसिबिलिटी भी नहीं रहती। दे आर मेगा सेल्स और माइक्रो लेवल पे दे गो इन टू द कैपिलरीज एंड दे अंडरगो हीमोलिसिस, और वहां पर ये हीमोलिसिस करवा देते हैं। अच्छा, यही पैटर्न मोर और लेस फॉलिक एसिड का होता है कि फॉलिक एसिड में ये तो नहीं होता कि ऑटो इम्यूनिटी जो है वो उसके अगेंस्ट प्रोटीन, बट द सेम थिंग विद द डिफरेंट मैकेनिजम्स ऑफ द एब्जॉर्प्शन फॉर वट एवर द रीजन, के फॉलिक एसिड भी जो है डीएनए की मैच्योरेशन के लिए चाहिए होता है, और बट इफ इट इज नॉट एब्जॉर्ब सो द इमेच्योर आरबीसीज आर प्रोड्यूस। सो वेदर इट इज द फॉलिक एसिड और इट इज द B12, इफ इट इज नॉट एब्जॉर्ब सो दे लीड्स टू द पर्निशियस एनीमिया। वन इज द ऑटोइम्यून मैकेनिज्म, द अदर इज द नॉन ऑटोइम्यून मैकेनिज्म, but the immature RBCs are formed, they are the mega cells, they causes the megaloblastic anemias. So on one side there is the anemia larger cell, on the other side at the capillary level they causes the hemolysis and the blockage of the RBCs, so produce the hypoxia of the organs, ye produce kar rahe hote hain. To so there is another route, agar ye जी से नहीं हो रहे होते तो फिर इसको ट्रीट करें, आप देखेंगे फिर मेडिसिन में और आगे क्लिनिकल साइड पे जब आपकी डिस्कशन होगी कि इंट्रामस्कुलर इंजेक्शन ऑफ द विटामिन B12 यूज फॉर द ट्रीटमेंट ऑफ दिस टाइप ऑफ द एनीमिया। ये मैंने आज थोड़ा सा डिस्कस आपसे आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया विटामिन B12, आई वुड लाइक टू शो सम ऑफ द स्लाइड्स टुडे। बेसिक मेरे था कि टू एक्सटेंड द वर्ड्स ऑफ द डॉक्टर आरिफ के जो उन्होंने पढ़ाया, तो थोड़ा सा आपसे को एक्सटेंड किया जाए। आई थिंक जितना थोड़ा सा मैंने ये था कि लाइक अ ट्यूटोरियल, या आप लोगों से आज मुलाकात हो और थोड़ी सी पढ़ाई की बात हो तो उसको किया जाए। अगर अगर आपने लाइक किया है तो उसको ज़रूर अपने उस पर डालिएगा, तो अदरवाइज डॉक्टर आरिफ को कंटिन्यू करेंगे, वरना मैं साथ साथ थोड़ा बहुत आप लोगों को पढ़ाता रहूँगा। माई मेन वर्कलोड ऑन द थर्ड ईयर, तो अभी उनको मैंने करवाना है, तो वो मैं अभी जाता हूँ स्लाइड्स पे और आपको जो है मैं कुछ स्लाइड्स वगैरह दिखा देता हूँ, उसके बाद फिर हम इसको स्टॉप करते हैं, ठीक है। तो आई एम गोइंग टू शो यू सम प्रेजेंट स्क्रीन एंड स्टार्ट द प्रेजेंटेशन एंड स्टार्ट नाउ स्लाइड्स, तो आपको स्लाइड्स दिखा दूंगा, ठीक। तो एज बापी से बोलो, देखो बेटा ये सो देखो स्लाइड्स और आवाज आ रही है, एज बापी से पूछिए मोइन। सो दिस इज बेसिकली द पिक्चर,
and showing the anemic cells. The peripheral blood films, some are showing the sickle cell anemia, poikilocytosis, anisocytosis. ये हम आपको भी साथ साथ एनीमिया के बताएंगे. चलो ये वापस से बोलो, नजर आ रही है स्लाइड्स के अंदर जाइए. ओके सो बैकग्राउंड फैक्ट अबाउट द एनीमिया एंड द जनरल इंफॉर्मेशन स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन. ये देखिए, ये दिस इज द स्लाइड एंड दिस इज अ नॉर्मल ब्लड स्लाइड. जब हम पेरिफेरल ब्लड फिल्म देखते हैं ना, तो उसमें ये जो आपको नॉर्मल ब्लड सेल्स लिखा हुआ है, ये बिल्कुल इसमें वाइट सेल्स नजर आ रहे हैं आपको, लिम्फोसाइट नजर आ रहे हैं, न्यूट्रोफिल्स नजर आ रहे हैं, लिम्फोसाइट नजर आ रहे हैं, और इसमें कोई एबनॉर्मलिटी नजर नहीं आ रही. इवन द आरबीसीज दे आर नॉर्मल. ठीक है, तो जस्ट फॉर द इंट्रोडक्शन मैंने आपको साथ साथ ये दिखाया था, और ऑलरेडी यू हैव डन, और साथ में आपको ये दिखाया था कि बेसिकली जो ये माइलॉइड सीरीज है एंड दी लिम्फॉइड सीरीज है, तो लिम्फॉइड सीरीज से तो लिम्फोसाइट्स बनते हैं, बट ऑल द सेल्स इंक्लूडिंग द एरिथ्रोसाइट, प्लेटलेट, मोनोसाइट्स, न्यूट्रोफिल्स, ईस्टोफिल्स एंड बेसोफिल्स, सब की ओरिजिन जो होती है ये माइलॉइड स्टेम सेल से आ रही होती है. अभी चूंकि हम आरबीसीज की बात कर रहे हैं, तो यू सी के एरिथ्रोसाइट्स जो हैं, दे कम फ्रॉम द माइलॉइड स्टेम सेल्स. कैसे? प्रोनॉर्मोब्लास्ट, बेसोफिलिक नॉर्मोब्लास्ट, पॉलीक्रोमेटिक नॉर्मोब्लास्ट, ऑर्थोक्रोमेटिक नॉर्मोब्लास्ट, पॉलीक्रोमेटिक एरिथ्रोब्लास्ट, एरिथ्रोसाइट एंड एरिथ्रोसाइट. लेकिन अभी यहाँ कोई ऐसे वर्ड नहीं यूज हुआ है. इन फ्यूचर डॉक्टर आरिफ अगर करवा रहे होंगे तो वो भी बताएंगे कि जी रेटिकुलोसाइट्स और रेटिक काउंट्स की कहाँ और किस एनीमिया में बड़ी इंपॉर्टेंस है. दिस इज अगेन, आप खुद अगर बुक्स खोलें तो जरूर देखिएगा कि कौन सा एनीमिया है. दिस इज अगेन आई एम गिविंग यू ए टास्क, और मैं आपको आगे पढ़ा भी दूंगा और बता भी दूंगा. अभी भी बता सकता हूँ मैं कि एक एनीमिया है, ये चले अभी एंड में जब समअप करते हुए मैं आपको बता दूंगा, जिसमें रेटिक काउंट की बड़ी इंपॉर्टेंस है. रेटिकुलोसाइट्स, रेटिक काउंट को हम देखते हैं. मैं अभी आपको माइक्रोसाइटिक, नॉर्मोसाइटिक और मैक्रोसाइटिक के हवाले से चंद नाम बता दूंगा, तो उसके हवाले से फिर मैं आपको बता देता हूँ. तो बेसिकली ये लाइनेज है कि माइलॉइड स्टेम सेल्स से और लिम्फॉइड स्टेम सेल्स से तमाम सेल्स प्रोड्यूस हो रहे होते हैं, तो आरबीसी जो है वो भी माइलॉइड. जस्ट फॉर रिकॉलिंग कि माइलॉइड स्टेम सेल ही से एरिथ्रोसाइट के आरबीसी डेवलप हो रहे होते हैं. ये बेसिकली आप देखें कि जब आप कंसीडर करते हैं एंड यू टॉक अबाउट द एनीमिया कंप्लीट ब्लड काउंट, तो ऑन माई लेफ्ट, आपके भी शायद लेफ्ट पर ही आ रहा हो कि आरबीसीज, तो आप इसमें क्या देख रहे हैं? आरबीसीज, यू आर सीइंग द कलर, यू आर सीइंग द शेप, शेप ऑफ द आरबीसीज, द कलर ऑफ द आरबीसीज, कि नॉर्मल शेप है या नहीं है. कहीं ऐसा तो नहीं है कि इसमें वेरिएशन इन द शेप आ गई है, वेरिएशन इन द साइज आ गया है, वेरिएशन इन द कलर आ गया है. बेसिकली वेरिएशन इन द कलर ही शो कर रहा होता है कि हीमोग्लोबिन कम हो गया है, ये तो जिसको कैलोरीमीटर कहते हैं, और इसी के बेस के ऊपर जो है मुख्तलिफ अब तो ऑटोमेटेड मशीन्स हैं जो कि हीमोग्लोबिन को जो है सेंस कर लेती हैं. तो हम बेसिकली क्या करते हैं कि कंप्लीट ब्लड काउंट में हीमोग्लोबिन को मेजर कर रहे होते हैं, या फिर हीमेटोक्रेट को. मैंने कहा ना कि मुख्तलिफ तरह से आप इसको डिफाइन कर सकते हैं कि नंबर ऑफ आरबीसीज इन अ वॉल्यूम, पैक्ड सेल वॉल्यूम, कितने आरबीसीज हैं. या तो नंबर ऑफ आरबीसीज कम हो जाए तो भी हीमोग्लोबिन कम हो जाएगा. नंबर ऑफ अमाउंट ऑफ द हीमोग्लोबिन अगर कम हो जाए इन द आरबीसीज तो भी हीमोग्लोबिन कम हो जाएगा. तो कंप्लीट ब्लड काउंट में इन तमाम चीजों को देखना होता है. अभी मैंने आपको बताया है और एग्जाम्पल दी है एक, साइज को देखा जाता है. ये देखें,
on the red side ke the central one is the normal size. तो इसको थोड़ा सा अगर बनेंगे normocytic. अब ये बड़ी important बात है कि अभी जो example आपको एक दी है microcytic anemia की, वह है iron deficiency anemia. ठीक है, एक example दी है iron deficiency anemia which is the microcytic anemia. एक example दी है आपको macrocytic की, megaloblastic anemia. नॉर्मोसिटिक की एग्जाम्पल नहीं दिए. ठीक है, नॉर्मोसिटिक की एग्जाम्पल नहीं दिए. तो अगर किसी को याद हो नॉर्मोसिटिक की एग्जाम्पल, चले मैं आपको बताता हूं. माइक्रोसिटिक में आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया के अलावा, माइक्रोसिटिक आई एम टॉकिंग अबाउट द माइक्रोसिटिक एनीमिया में आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया के अलावा थैलेसीमिया भी शामिल है. थैलेसीमिया जब होता है तो थैलेसीमिया में जो एनीमिया होता है उसमें भी माइक्रोसिटिक एनीमिया होता है. क्रॉनिक इंफ्लेमेटरी डिजीज में भी माइक्रोसिटिक एनीमिया ही होता है. वाइस वर्सा मैक्रोसिटिक जो है, मैक्रोसिटिक जिसमें हमने मेगालोब्लास्टिक एनीमिया कहा है, मेगालोब्लास्टिक एनीमिया के अलावा नॉन मेगालोब्लास्टिक में जो है अल्कोहलिज्म में, प्रेगनेंसी में, हाइपोथायराइडिज्म में जो एनीमियाज होते हैं उसमें मैक्रोसिटिक एनीमिया होता. मैं दोबारा रिपीट करता हूं, माइक्रोसिटिक एनीमिया, आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया, थैलेसीमिया और क्रॉनिक इंफ्लेमेटरी डिजीजेस में होता है. मैक्रोसिटिक मेगालोब्लास्टिक एनीमिया में और नॉन मेगालोब्लास्टिक एनीमिया लाइक हाइपोथायराइडिज्म, प्रेगनेंसी और अल्कोहलिज्म में जो एनीमियाज होते हैं उसमें नॉन मेगालोब्लास्टिक एनीमियाज में होता है. अब बात रहेगी नॉर्मोसिटिक. नॉर्मोसिटिक का मतलब कि जिनमें आरबीसी का साइज पेरिफेरल ब्लड फिल्म में नॉर्मल रहेगा, वो कौन से एनीमियाज हैं जिनमें आरबीसी का साइज नॉर्मल रहेगा बट पेशेंट विल बी एनीमिक. तो अगेन फिर हम नॉर्मोसिटिक एनीमिया को डिवाइड करते हैं कि नॉर्मोसिटिक एनीमिया विद इंक्रीज रेटिक काउंट और नॉर्मोसिटिक एनीमिया विद डिक्रीज रेटिक काउंट, यानी रेटिकुलोसाइट काउंट. ठीक है, तो अभी मैं सिर्फ आपको इंक्रीज रेटिक काउंट का बताता हूं क्योंकि थोड़ा सा कंफ्यूजन हो जाएगा, थोड़ा पढ़ेंगे साथ में क्योंकि सारी लिस्ट अगर अभी बताऊंगा तो सैचुरेशन हो जाएगी, बल्कि हाइपर सैचुरेशन हो जाएगी. तो नॉर्मोसिटिक एनीमिया विद इंक्रीज रेटिक काउंट आर हीमोलिटिक एनीमियाज जिसमें हीमोलिसिस होती है, या ब्लड लॉस एनीमियाज, ये भी आप नोट डाउन करो. ठीक है, अच्छा ये जो थोड़ा सा बताना था आपको कि अगर ये चेंज होते हैं कि एडिशनल रेड ब्लड सेल्स प्रॉपर्टीज होती हैं कि किसको हम कहते हैं कि साइज वेरिएशन, तो वो साइज वेरिएशन जिसको हम एनाइसोसाइटोसिस, तो अंडर द माइक्रोस्कोप एनाइसोसाइटोसिस कैसे नजर आती है. एनाइसोसाइटोसिस साइज वेरिएशन इस तरह से नजर आती है, जबकि शेप चेंज इस तरह से नजर आते हैं, ड्रॉप लाइक चेंज, पॉइकिलोसाइटोसिस, मून शेप, सही है, और या ट्रायंगुलर शेप. दीज आर द नॉर्मल रेड ब्लड सेल्स. एनीमिया अगेन उसको देखें हम, अब उसको स्लाइड्स में रिपीट कर लें. एंड विदाउट एनीमिया ब्लड, विदाउट ब्लड और रिडक्शन ब्लू नॉर्मल हीमोग्लोबिन और रेड ब्लड सेल्स नंबर,
सिम्टम्स वही जो मैंने आपको बताया, पेल स्किन एंड द म्यूकस मेम्ब्रेन, डॉक्टर आर बता रहे थे ना आपको, पेल स्किन हो जाएगी, म्यूकस मेम्ब्रेन्स जंग होंगी, वो पेल हो जाएंगी, जॉइंटस भी हो सकता है इन केस ऑफ द डिस्ट्रक्शन ऑफ द आरबीसीज, क्योंकि ब्लोरबिन रिलीज होगा, टैकीकार्डिया, शॉर्टनेस ऑफ द ब्रेथ, ब्रेथलेसनेस मैंने आपको बताया, डिजीनेस, फटीग, यही सिम्टम्स, जनरल सिम्टम्स ऑफ द एनीमिया, ठीक है। उनके अंडरलाइंग रीजंस भी आपको बता दिए, लॉस ऑफ द ब्लड है तो डिस्ट्रॉय, टू मच ब्लड डिस्ट्रॉय हो रहा होगा तो उसका रीजन क्या हो सकता है, एक्स्ट्रा कॉर्पसलर, इंट्रा कॉर्पसलर, कि या तो विद इन दी सेल्स अगर कोई रीजन है, या आउटसाइड द सेल्स अगर कोई रीजन है, ठीक है, या फिर यह है कि मेक टू लिटिल ब्लड, ये कोई अगर हो सकता है। अच्छा, अगर ब्लड लॉस है, हीमोग्लोबिन करेंगे तो फॉरन की, बट आफ्टर 2-3 डेज बताया ब्लड लॉस, तो यूसी यहाँ पे चार था, यूसी आरबीसी इंफिल्ट्रेटेड रेटिकुलोसाइट, डिफरेंस रेटिकुलोसाइट और डिस्कवर से सेंट्रल जो है पहले आर डेथ में एंड रेटिकुलोसाइट्स सर्कुलर, देयर टू मच ब्लड, इसके क्या रीजन है, जस्ट्रक्शन होगी एडीए बड़ा होगा, हेमोग्लोबिन प्रोटेक्शन न्यूक्लियोटाइड न्यूक्लियेटेड आरबीसी, दीज आर द साइन, देयर इज अ वेरी लॉन्ग और डिस्कशन एंड विल डिस्कस नेक्स्ट टाइम। तो हम सकते हैं, ठीक है, आई थिंक टुडे इज टुडे आई थिंक टुडे इज एनफ, we went in the detail of the iron deficiency anemia and megaloblastic anemia as well as something in detail. Next time, if I got chance, I'll go in detail of the heredity, spherocytosis, and the different rest of the types of the anemias. And if I got chance, I will teach you the leukemias and the lymphomas as well. So thank you very much to joining me, and keep safe, and I pray for all of you. So Allah Taala aap logon ko sehat aur iman ki salamati ke saath apni hifazat mein rakhe. Inshallah next time fir aapse baat hogi. Ya manillah. Family. Thank you.